यार मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है। आप भी एक बार इस रिंगटोन को ज़रूर सुनें और इसे शेयर करें। यार बिल्कुल बहुत अच्छी रिंग ट्यून है, बहुत ही मज़े की रिंग ट्यून है और इसको अपने फ़ोन में ज़रूर सेट करें। बहुत अच्छा, बहुत मैं कह रहा हूँ कि बहुत अच्छी रिंग ट्यून बनी हुई है ये। रिंगटोन सुनते हैं, सुने। वाह, क्या बात, क्या बात।